बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। तो बाकी अल्लाह ताला का करम है जी। तो जानवर जो हैं वो माशाल्लाह हमारे तंदुरुस्त हैं, फिट फाट हैं। चेक करें माशाल्लाह जानवरों को। ये उस्मान साहब का आ गया पांडा, ये चेक करें माशाल्लाह बेहतरीन और आउट क्लास कंडीशन में खड़े हैं सारे जानवर हमारे। अल्लाह ताला का करम है। बाकी घी जो है वो हम दे रहे हैं जानवरों को शाम के टाइम। तो घी की भी वीडियो इंशाल्लाह लगाएंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। असल में शाम को भी ना ठंड बहुत ज़्यादा हो जाती है, दोपहर को थोड़ा सा होता है, दिन निकलता है, सुबह और शाम जो होता है वो धुंध होती है। तो बिल्कुल भी यानी कि ना मज़ा नहीं आता वीडियो बनाने का, जिस वजह से ना सुबह की वीडियो बनाते हैं ना ही शाम की वीडियो बनाते हैं। दोपहर को जो है फिर भी कुछ बेहतर होता है, जानवर भी थोड़ा सा सेट हो जाते हैं और खा पी भी लेते हैं। सुबह सुबह तो होता है कि बस ना पूछें। घी की एक मुकम्मल लिस्ट है जी, जिन दोस्तों ने बोला हुआ है उनके बछड़ों को हम दे रहे हैं। वो लिस्ट भी इंशाअल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगा। 2 दिन से तो 2-4 दिन से जो है वो मैं आउट ऑफ सिटी था, तो जिसकी वजह से वीडियो भी नहीं बना सका मैं। अदरवाइज़ नहीं तो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी वीडियो, इंशाल्लाह अब करेंगे। सेकंड टाइम की फीड की जो है वो वीडियो शेयर आप दोस्तों के साथ। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह जी, पलाई का काम जारी है, सस्ती पलाई हो रही है। और पलाई भी चेक करें, पलाई का रिज़ल्ट चेक करें, अल्लाह का करम है जी। तो माशाल्लाह आउट क्लास किस्म की जो है वो माशाल्लाह सस्ती पलाई हो रही है ऑर्गेनिक फीड के ऊपर। ये हमारे सब्ज़ चारे वाले आ गए, इनका हम ले रहे हैं जी 10,000 रुपये पर मंथ। और ये जो है ये हम इनको यानी कि सब्ज़ चारे के ऊपर हमारी बेसिक जो है वो फीड इनकी सब्ज़ चारा और भूसा है। और अगर कोई दोस्त इनको घी भी देना चाहता है तो वो भी दे सकता है। अगर वंडा स्टार्ट करवाना चाहे तो वो करवा सकता है। ये अदनान साहब हैं जी, इनके जानवरों को 1 kg वंडा डाल रहे हैं हम। उन्होंने बोला कि इनको स्टार्ट करें साथ। वो हो रहा है जैसे जैसे वो कह रहे हैं, बिल्कुल सेम हो रहा है वैसे वैसे। बाकी ये जो है ये हमारे जो सब्ज़ चारे के ऊपर हैं, ये नईम साहब सिंह सांगड़ से। ये शमीम साहब की आ गई माशाल्लाह। और ये बछड़ा जो है ये 210 से 20 kg के दरमियान इसका वेट है। और ये माशाल्लाह 2 दांत होने के करीब है, पक्का खीरा है। अगर कोई दोस्त लेना चाहे तो रब्ता कर सकते हैं। आपको इनकी मुकम्मल अलग-अलग से वीडियो भी मिल जाएगी, जितने भी हमारे पास जानवर फार सेल के लिए खड़े हैं। ये चौधरी जहांगीर साहब का आ गया लाहौर से, ये उन्होंने परचेज़ किया है। और ये वाला बछड़ा जो है ये भी फार सेल का है। ये आपको बिल्कुल रीज़नेबल रेट में मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। मशीन पड़ी हुई है, वज़न करके दिखाएंगे, वीडियो अगर कोई मांगे तो वो भी मिल जाएगी। बाकी आपको बगैर फ़िल्टर के वीडियो मिलेगी। अगर आप आके देखेंगे यहाँ पे जानवर तो इंशाअल्लाह आपको जानवर में कोई ख़ास चेंज नहीं आएगा। ये चीज़ नहीं होगी कि इसका कलर और था वीडियो में, या इसके वेट में कमी थी, या तब वेट और था अब वेट और है। ये चीज़ नहीं होगी। आपको इंशाअल्लाह यही नज़र आएगा कि वीडियो में बछड़ा जो था वो छोटा लग रहा था, अदरवाइज़ जो है वो जानवर आप बड़ा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, अज़ीज़ कैटल फार्म जो चीज़ दिखाएगा, जो होगी वही बताएगा, दिखाएगा। बाकी यही वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर पलाई के जानवरों की जो है वो आमद माशाल्लाह शुरू हो चुकी है। जानवर हमारे पास आ रहे हैं 2024 की पलाई के लिए भी और 2025 की पलाई के लिए भी। ये चेक करें जी माशाल्लाह। और ये फैसल साहब का आ गया। पूरे पाकिस्तान से जानवर हमारे पास आ रहे हैं। अभी एक बेहतरीन टाइमिंग है, अगर कोई दोस्त जानवर लेना चाहे लेके पलाई के ऊपर छोड़े तो सस्ता जानवर तैयार होगा। अब पीछे 3 महीने रह गए मेरे ख्याल में, ईद में, रमज़ान में, और उसके बाद जो है वो तकरीबन 5 से 6 महीने रह गए हैं हमारे पास बकरा ईद में। तो ये जो है ये आ गया जी हमारे पास नया मेहमान, ये शमीम साहब फ्राम कनाडा से। ये माशाल्लाह उन्होंने ऑनलाइन परचेज़ करने के बाद डिलीवर करवाया है अज़ीज़ कैटल फार्म पे। ये चेक करें माशाल्लाह, बछड़ा बड़ा प्यारा है, खूबसूरत माशाल्लाह, बड़ा लेंथी है, झालर नाफ के लिहाज से आउट क्लास। और माशाल्लाह जी बेहतरीन चीज़ उन्होंने परचेज़ करने के बाद डिलीवर करवाई है। अल्लाह ताला इसको तंदुरुस्ती दे, सेहत दे। तो माशाल्लाह जी ये चेक करें, ये इरफान भाई गुजरांवाला से।
ये भी माशाल्लाह डबल से भी ऊपर कह लें कि माशाल्लाह हो गया इसकी हाइट और लेंथ वगैरह। आउट क्लास माशाल्लाह कोहान चेक करें। ये आ गया ये आशिर साहब का, ये जी माशाल्लाह। और ये आ गया जी आबद साहब का माशाल्लाह कराची से। ये नदीम रबानी साहब का आ गया 187 नंबर टैग। और ये जो है ये फास्ट सेल की है बछड़ी, ये भी फास्ट सेल की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी अजीज़ कैटल फार्म के ऊपर न्यू एंट्रियों का सिलसिला जारी है। कोई भी दोस्त अगर सबस चारे के ऊपर पलवाना चाहे तो मोस्ट वेलकम। अगर कोई दोस्त जो है वो वनडे के ऊपर पलवाना चाहे तो मोस्ट वेलकम, वो आपकी चॉइस है जी। तो माशाल्लाह जी जानवर आपको बेहतरीन मिलेगा और लाजवाब किस्म का। ये आ गया हमारे पास नुकरा है मलक शबीर साहब का माशाल्लाह। टैग नंबर 29 है इसका। ये टैग नंबर मेरे ख्याल में 30 है जी, अली साहब सियालकोट से। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी एक से बढ़कर एक जानवर मिलेगा आपको देखने के लिए अजीज़ कैटल फार्म पे। ये चेक करें रमज़ान साहब फ्रॉम फैसलाबाद से। चेक करें माशाल्लाह जानवर चेक करें, जानवर की गुलाई चेक करें, हेल्थ चेक करें जानवर की। और ये आ गया जी दानियाल साहब का मुल्तान से माशाल्लाह जी, लाजवाब किस्म का माशाल्लाह। सर्दी की वजह से जानवर जो हैं वो सारे इकट्ठे हो गए, यानी कि सूंघ के खड़ा होता है जानवर, खोलता नहीं जिस्म, ठंड इतनी ज़्यादा है। ये चेक करें जी पांडा आ गया, बटेला आ गया, सॉरी चीता आ गया जी अबू बकर उमर साहब का। ये चेक करेंगे अबू बकर उमर साहब का माशाल्लाह। और ये जी माशाल्लाह कलीम साहब का यूएसए से। टोरी बछड़ा जिसे बोलते हैं माशाल्लाह वो चीज़ें तैयार हो रही हैं अजीज़ कैटल फार्म पे। ये महमूद साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये अब्दुल बासित साहब का आ गया। और ये जी ये भी महमूद साहब का आ गया। चेक करें माशाल्लाह। ये शहजाद साहब का आ गया 18 नंबर। और ये नईम साहब से सांगड़ से आ गया, ये साइद शेख साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये आ गया जी सुलेमान अहमद साहब फ्राम कराची से। ये आ गया अब्दुल रहीम साहब का आ गया, ये अब्दुल रहीम साहब का आ गया माशाल्लाह। ये भी अब्दुल रहीम साहब का आ गया। ये माशाल्लाह ये बच्चा का ड्रीम के। और ये आ गया जी हारिस साहब का, ये अंदर चला गया खुली के। ये आसफ साहब इस्लामाबाद से। ये शाहिद साहब का आ गया 9 नंबर माशाल्लाह। और ये आ गई नुमान साहब की माशाल्लाह जी फ़ीमेल। ये अब्दुल रहीम साहब के आगे, ये भी अब्दुल रहीम साहब का आ गया। और ये जो है ये भी अब्दुल रहीम साहब का, ये नुमान साहब के आगे गए। और ये नईम साहब की। तो बाकी छोटी सी वीडियो, इसको लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों के साथ दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।